हेलो दोस्तों, हाईटेक मोबाइल केयर पालीगंज में आप लोगों को फिर से स्वागत है। आज मैं एक बोट ईयरपोड्स जिसका मॉडल नंबर है ईयरपोड्स 115 जो प्रॉपर माइक काम नहीं कर पा रहा है। इसको मतलब इसमें प्रॉब्लम क्या है ना कि अगर आप कॉल कर पा रहे हैं तो माइक वर्क नहीं कर पा रहा है और म्यूजिक वीडियो सारा में इसका स्पीकर काम कर रहा है। तो आज इसको हम लोग बताएंगे इस वीडियो में इसका माइक जो है वो कैसे ठीक होगा। तो सिंपली इसको कुछ करना नहीं है, बस इसे निकालना है इसमें से दोनों स्पीकर को एक साथ निकाल के, और ये जहाँ पे आप लोग देख रहे हैं बोर्ड का जो लोगो लगा हुआ है उस पर दोनों फिंगर को एक साथ दबाना है। एक साथ दबाने के बाद ये एक लाइट ब्लिंक करेगा। लाइट ब्लिंक करने के बाद में ये डायरेक्टली ऑटोमेटिक ऑफ हो जाएगा, और ऑफ हो जाने की वजह से फिर से इसको हम दोनों फिंगर को एक साथ प्रेस करेंगे। प्रेस करने के बाद ये फिर से ऑन हो गया। ऑन होने का मतलब ये इसका जो भी डाटा है फैक्ट्री रीसेट हो चुका है, और रीसेट होने की वजह से ये माइक प्रॉपर काम करना वर्क कर देगा। तो आप लोग फिर से ट्राई कीजिएगा। कभी आप लोग के साथ ऐसा प्रॉब्लम आता है तो आप घर पे ही ठीक करवा सकते हैं, और इसको एक बार चेक कर लेंगे कि हाँ इसका सही प्रॉपर वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है माइक। और बाकी का जो वीडियो रहेगा मैं आप लोग इसे देते रहूँगा।